हाय गाइस व्हाट्स अप। सो अभी हम लोग पहुँचे हैं भीमा शंकर के बेस विलेज पे जो है खांडास। अभी इधर से हम लोग अपना ट्रैक स्टार्ट कर रहे हैं। हम लोग ने करजत स्टेशन से यहाँ आने के लिए टैक्सी की थी और हम लोग 6 जन थे। हम लोग को सिर्फ 800 रुपया पड़ा है। सो गाइस इधर दो रास्ते आते हैं। ये है शिरडी की तरफ जाने का, शिरडी की वाट, जो कि शॉर्टकट है। थोड़ा जल्दी हम लोग पहुंच सकते हैं। और ये है गणेश वाट। अभी हम लोग जा रहे हैं गणेश वाट की तरफ से, यहाँ से शिरडी ची वाट से की तरफ से। मोस्टली यहाँ से हम लोग को 2 to 3 आवर्स का जर्नी है। और वैसे भी रास्ते में तो मैं आपको सीनरी दिखाने वाला हूँ, तो आप एंजॉय कीजिए। So guys, we have completed half an hour and we have reached first step. Right now we are taking breaks. So some of the friends are here. This is Ketan. He has a YouTube channel, Marathi Traveler. अमोल हाँ. सकवा फोकस में नहीं आ रहा है रे. विकास विकास कैसे हाँ चल So now look at the view. So अभी मैं स्टेयर्स पे चढ़ रहा हूँ. Look at the stairs. ये टूट गई है, फिर उसको लॉक लगाया गया है. पानी है ना आंब्यावर. So finally guys, we have reached here. I think अभी और थोड़ा बाकी है ना. I think 10 to 15 minutes. देखो ब्रेक ऐसे लिया जाता है. This is the right way to take a break. और बाजू में नींबू पानी. नींबू पानी is the best. Make sure you have enough water most of the time, and if you don't have a water or if you have less water, it will be difficult for you. Mostly try to skip our breaks because it is more convenient for us. If we take very less breaks, means mostly late नहीं होता. अगर आप कम breaks लेते हो, कम time spend करते हो breaks में, तो आपको ज़्यादा तकलीफ नहीं होती. एंड मोस्टली गो फॉर ट्रैक विद द फ्रेंड्स. दे ब्रिंग वेरी नाइस फूड्स और वाटर ऑल्सो. सो इफ़ यू डोंट हैव अ वाटर, यू कैन टेक फ्रॉम देम.
So we have reached on the top. So from here there is a jungle, little bit of jungle. I think from here it will take 15 to 20 minutes to reach to the village or Bhima. सो गाइज़ वी हैव फाइनली रीच भीमा शंकर. सो अभी इधर पहुंच के हम लोग ने एक रूम ले लिया और वो रूम 1500 को पड़ा फॉर 6 पीपल्स. 4 बेड्स मिले, उसमें हम लोग ने एडजस्ट कर लिया है. Good morning guys. So this is the next day, second day. Today we are going for Nagpani and Bhima Shankar Nadi's starting point. I think it is more than 5 kilometers from here. So mostly we will go by walking only. And right now we are going for Bhima Shankar Mandir, and then I will show you all the mandir's structure over there. Actually we asked for permission to take a video from inside, but they won't allow us. So they said you can take photos and videos from the outside of the mandir. So mostly we will try for that. सिद्धेशिया. सो दिस इज़ भीमा शंकर मंदिर. अभी मैं अंदर जाने वाला हूँ उसके अंदर. सो आप देख ही सकते हैं कि ये मंदिर एकदम सेंटर में है. आप जैसे ही सीढ़ियों से उतर के नीचे आओगे तो आपको ये मंदिर दिखाई देगा. सो अभी मैं आपको मंदिर की कुछ झलकियाँ अंदर से दिखाऊंगा. सो प्लीज़ ट्यून इन. वो भीमा शंकर मंदिर की तरफ जाने के लिए रास्ता है और उसके बाजू में ही भीमा नदी उगम है. तो उधर से वो जो रास्ता गया है उधर से सीधे हम लोग जाएंगे. सो अभी ब्रेकफास्ट वगैरह सब कुछ तो हो गया, चाय कॉफ़ी नाश्ता सब कुछ हो गया. तो अभी हम लोग जा रहे हैं भीमा नदी उगम देखने के लिए और उसके बाद हम लोग जाएंगे नागफनी देखने के लिए, जो कि इधर से थोड़ी दूरी पर ही है. आई डोंट नो एग्जैक्ट डिस्टेंस, बट आई विल शेयर विद यू. खालच्या रोडवर नाही का? पूर्ण खाली मंदिराच्या जाऊन तिकडून. सो गाइज वी हैव रीच्ड हियर भीमा नदी का उगम. सो ये भीमा नदी का उगम स्थान है, जैसे आप देख ही सकते हैं.
यहाँ पे छोटा एक मंदिर भी है। और यहाँ से और एक भीमा नदी का उगम स्थान है, वो गुप्त है, तो हम लोग वो चेक करेंगे। आई थिंक इधर से 2 या 3 किलोमीटर के डिस्टेंस पे है, तो अभी हम लोग उधर जाके चेक करेंगे। सो गाइज़, हम लोग जा रहे हैं अभी भीमा नदी के गुप्त उगम की तरफ। अभी पता नहीं ये राइट वे है कि नहीं, जो मंदिर के साइड से ही जाता है। ओके, सो वी आर स्टिल डिसाइडिंग विच वे टू गो। अगर ये राइट वे होता है तो मैं इसमें मेंशन करूँगा कि दिस इज़ द राइट वे, बट इट्स वर्थ ट्राइंग। अभी हम लोग इतना दूर आए हैं तो हम लोग ट्राई तो करेंगे ही ज़रूर। सो गाइज़, इधर आके 2 रास्ते आते हैं। यहाँ से एक रास्ता इधर से जाता है, तो इधर ये मार्किंग किया हुआ है, तो आप नेक्स्ट टाइम अगर आओगे तो ये चेक कर लेना। मोस्टली ट्रैकिंग के टाइम हर जगह पे मार्किंग किया हुआ रहता है, तो मार्किंग की वजह से हम लोग को पता चलता है कि कौन से वे से जाना है। सो ऑलवेज चेक फॉर द मार्किंग्स। आणि इथे शेकोटी करायला चांगलं होतं. सो गाइज़, वाइल वॉकिंग हियर, अगर आप देख सकते हैं ये ऐसा झाड़ हर जगह पे गिरे हुए हैं। आई डोंट नो व्हाट इज़ द रीज़न, बट आई थिंक कुछ रीज़न की वजह से उन्होंने हर एक जगह पे झाड़ ऐसे तोड़ के डाले हुए हैं। अभी हम लोग आए एक पॉइंट पे, यू कैन सी पत्थर ऐसे एक साथ एक के ऊपर एक ऐसे रखे गए हैं, एकदम बैलेंस्ड। साक्षी विनायकीतून जाणार रस्ता आहे, पण इथे कुठे मुक्त भीमा. सो गाइज़, अभी हम लोग भीमा नदी के गुप्त उगम तक पहुँचे हैं और अभी हम लोग उधर जा रहे हैं। सो गाइज़, ये भीमा शंकर नदी का गुप्त उगम है। और इधर देखें तो मेरे पीछे कुछ लोग फ़ोटो निकाल रहे हैं। आई थिंक मोस्टली जैसे नेशनल ज्योग्राफी पे होता है वैसे वो लोग कोई पंछियों की फ़ोटो निकाल रहे हैं। No. One second. One. Yeah. Take it.
आई डोंट नो वो लोग कैसे कैप्चर कर रहे हैं, पर उनकी लेंस बहुत ही अच्छी है और मैंने भी ट्राई किया कि कुछ फुटेज ले लिया जाए। और एक ब्लू कलर का बर्ड था उधर जो मैं कैप्चर नहीं कर पाया क्योंकि मेरी लेंस बहुत छोटी है। और मैंने केतन से फिर 200 mm की लेंस ली थी। सो उसके बाद मैंने ट्राई किया कि जितना बर्ड्स ऐड करूँ उतना ट्राई किया, बट मज़ा आया। और नेक्स्ट टाइम मैं ट्राई करूँगा कि और अच्छे से बर्ड्स को कैमरा में कैप्चर करूँ। अभी समझा मैं ये भीमा शंकर के उगम को गुप्त क्यों कहा जाता है, क्योंकि मोस्टली इधर लोगों का आना जाना थोड़ा कम रहेगा, तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स जो बर्ड्स हम लोग को नॉर्मल एरिया में दिखाई नहीं देते, जो नॉर्मल जंगल में नहीं दिखाई देते, वो इधर पाए जाएंगे। फिर नागफनी के लिए हम लोग जाएंगे। गाड़ी बाजी में रह